हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय चैनल। तो कैसे आप सभी? आज तक करते आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। तो सबसे पहली बात माय फ्रेंड्स, हैप्पी फ्रेंडशिप डे माय भाइयों एंड बहनों एंड हैप्पी रक्षाबंधन। तो आशा करते कि आप लोग काफ़ी इन्जॉय किए होंगे इस दोनों फेस्टिवल में। तो आज का टॉपिक हम लोग बात करने वाले हैं कि कौन सा फूड ज़्यादा अच्छा है, रोटी या फिर चावल। हम लोग के जो फ्रेंड्स हैं वो घर में रोटी चावल बनता है, रोटी चावल खाते हैं, बहुत रोटी चावल को पसंद करते हैं। तो उन लोग सोचते हैं कि क्यों ना हम ये फूड डॉग को भी दें, अपने डॉग को भी दें। पर इसमें बात ये खड़ा हो जाता है कि डॉग को दें तो इस मेरा नुकसान तो नहीं हो जाएगा, या फिर डॉग के लिए नुकसान तो नहीं होगा। तो चलिए उस सारी चीज़ को मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ माय फ्रेंड्स। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं माय फ्रेंड रोटी पे। तो जो रोटी होता है माय फ्रेंड्स, कितना अच्छा हुआ खाना होता है हम लोगों के लिए, ह्यूमंस के लिए। तो और सबसे अच्छी बात यह है कि रोटी से ह्यूमंस में कोई भी एनर्जी, कुछ भी इफेक्ट नहीं होता है। रोटी में शुगर होता है, वो प्रोटीन होता है जो हम लोगों के लिए काफ़ी अच्छा है। लेकिन जब बात डॉग पे आती है कि डॉग के लिए अच्छा है कि नहीं अच्छा है, तो नहीं फ्रेंड, डॉग के लिए रोटी अच्छा नहीं है। क्योंकि डॉग शुगर, ना डॉग को शुगर चाहिए, ना रोटी वाला प्रोटीन जो होता है वो नहीं चाहिए डॉग को। लेकिन ऐसा नहीं है माय फ्रेंड्स कि आप अपने डॉग को रोटी दे ही नहीं सकते हो। आप दे सकते हो रोटी अपने डॉग को। सुबह के टाइम एक दो रोटी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है माय फ्रेंड्स, कोई इशू नहीं है, कोई फिर दिक्कत नहीं होगा। लेकिन आप हर एक टाइम डॉग को रोटी ही दे रहे हो तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन अगर आप आस पास देख रहे हो कि वो हर टाइम अपने डॉग को रोटी दे रहे हैं, उनका डॉग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, तो इससे पहले बाहर आइए माय फ्रेंड्स। ऐसा कुछ नहीं होता। अगर वो रोटी दे रहे उनका डॉग स्ट्रांग है तो उनको अब भी नहीं, लॉन्ग लाइफ टाइम बाद पता चलेगा, 1 महीना 2 महीना या 1 साल, लेकिन उनको इफेक्ट दिखेगा अपने डॉग में। अब हम लोग कवर करते हैं ये हो गया राइस के चावल। तो चावल माय फ्रेंड्स ह्यूमन के लिए कितना अच्छा फूड होता है एंड डॉग के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा फूड होता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। इसलिए डॉग को चावल से कोई दिक्कत होने वाला है नहीं, कुछ नहीं होगा। चावल डॉग काफ़ी आसानी से खा सकता है माय फ्रेंड्स। एंड आप लोग सिर्फ चावल नहीं दीजिएगा, क्योंकि चावल में सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड होता है, सॉरी कार्बोहाइड्रेट होता है, सॉरी दिमाग में कुछ और चल रहा है, कार्बोहाइड्रेट होता है। तो कार्बोहाइड्रेट सिर्फ दीजिएगा तो डॉग को सिर्फ कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। तो इसीलिए आप उसमें चावल में डॉग फूड ऐड कर सकते हो, चिकन ऐड कर सकते हो, मटन ऐड कर सकते हो, फिश भी ऐड कर सकते हो। पर आपको ध्यान देना होगा कि उसमें एक भी ज़्यादा कांटा ना हो। तो आपको ये ध्यान देना होगा माय फ्रेंड्स कि उसमें एक भी कांटा ना हो माय फ्रेंड्स। तो आज का वीडियो यहीं तक था। चलिए वीडियो अब ख़त्म हो गया। तो माय फ्रेंड्स, ओके, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।